मेरा चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जो नया नया वीडियो बनाता हूं आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो है कि अमित बरानी जो कॉमेडी बनाता है वो थप्पड़ साउंड और भी बहुत सारा साउंड कहाँ से डाउनलोड करता है, तो आज मैं उसी के बारे में। तो चलिए दोस्तों, तो सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। जैसे ओपन करेंगे तो इस तरह का पेज खुल जाएगा। तो आपको यहाँ सर्चिंग करना है स्लैप साउंड इफेक्ट। तो जैसे सेल्फ साउंड इफेक्ट में यहाँ टाइपिंग कर दिया, तो यहाँ आप सर्चिंग करना है। सर्चिंग करने के बाद पहला ही नंबर पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज खुल जाएगा। तो देख सकते हैं इस तरह का पेज खुल गया। तो यहाँ देख सकते हैं, इसमें जैसे ही उसमें सर्चिंग करेंगे तो यहाँ पहले थप्पड़ का आवाज़ आ जाता है। चलो आप लोगों को सुना के दिखा। तो देख सकते हैं कि यहाँ बहुत सारा आपको साउंड इफेक्ट मिल जाता है, जो आप ना कॉमेडी में लगा सकते हैं और क्या कहते हैं वीडियो एडिटिंग में लगा सकते हैं। बहुत अच्छा तरह से हम लगा सकते हैं। देख सकते हैं कि एनिमल है, यहाँ बहुत क्राई है, हर चीज़ मिल जाता है। यहाँ आपको यहाँ बेल का भी मिल जाता है, वाटर भी मिल जाता है, म्यूजिक भी मिल जाता है। तो देख सकते हैं डोर का भी मिल जाता है, क्रो भी मिल जाता है, बेल। चलो मैं बेल का आप लोगों को सुना देता हूँ। जैसे ही आप बेल पे क्लिक कीजिएगा तो देख सकते हैं कि इस तरह का बहुत सारा यहाँ मिल जाता है बेल का आवाज़ साउंड सुनने को। तो जैसे देख सकते हैं हम किसी एक में क्लिक करते हैं तो यार तो सुन सकते हैं कि किस तरह का आवाज़ है। और दूसरा मैं क्लिक करता हूँ तो बहुत ही अच्छा तरह किया। तो इसमें बहुत सारा साउंड इफेक्ट बेल का ही मिल जाता है। तो इसी तरह का अपना वीडियो में एडिटिंग बहुत अच्छे तरह से कर सकते हैं, कॉमेडी भी हो या और भी हो तो बहुत अच्छी तरह से इसमें वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मेरा आज का वीडियो इतना ही है। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना और लाइक करना और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाना दोस्तों। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।